हेलो डियर पेरेंट्स एंड लवली किड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज हमारी फोनिक साउंड सीरीज का 12th लेटर है के। के के दिस इज कैपिटल के, दिस इज स्मॉल के, दिस इज मम्मा के एंड दिस इज बेबी के। क इसका साउंड क्या होगा? क क काइट। क काइट। इसका साउंड होता है बच्चों क। क ठीक है। और इससे रिलेटेड कुछ इमेजेस मेरे पास हैं, पर उसके पहले बच्चों हम क्लैप करेंगे और बोलेंगे लेट्स लर्न फोनिक्स। हम इमेजेस देखेंगे। क किंग, क कंगारू, क किवी, क की, दिस इज की, क काइट। और काइट से रिलेटेड आज की हमारी इमेज जो है उससे रिलेटेड हमारी जो राइम रहेगी वो है द काइट फ्लाइज अप, द काइट फ्लाइज अप इन द स्काई, waving as the wind goes by, waving as the wind goes by। क्या करेंगे बच्चों? और आज का आपका टास्क रहेगा का काइट बनाना। देखिए मैंने क से काइट बनाई है, के फॉर काइट। इस तरह से आज का आपका टास्क रहेगा काइट बनाना। इसमें आप अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हैं। ये काइट बनाइएगा और का काइट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।